વરસિયાળામાં અષાઢી સવારીથી ડૂબ્યું ચેન્નઈ. ફેંગલ વાવાઝોડાની અસરથી ચેન્નઈમાં ઠેર ઠેર જળબંબાકારની સ્થિતિ સર્જાઈ. અનેક જગ્યાએ ઘૂંટણસમા પાણી ભરાતા વાહન ચાલકોને રાહદારીઓ અટવાયા. ચેન્નઈમાં ધોળા દિવસથી અંધાર પર છવાયું. કાળા ડિબાંગ વાદળો સાથે મેઘાએ તોતિંગ વેટિંગ કરતા રસ્તા પર નદીઓ વહેતી થઈ. ઠેર ઠેર પાણી ભરાતા વાહન ચાલકો અટવાયા. તમિલનાડુના ચેન્નઈમાં ચક્રવાત ફેંગલની અસર. શોલિંગ નલ્લુર જૂના મહાબલીપુરમ રોડ પર ભરાયા વરસાદી પાણી. રસ્તા પર પાણી ભરાતા વાહન ચાલકોને હાલાકી. તમિલનાડુ પર તોફાનનો ખતરો. ધોધમાર વરસાદના કારણે મોટી મુશ્કેલી ઉભી થઈ. રસ્તાઓ દરિયો બની જતા સ્થાનિકો પરેશાનીમાં મુકાયા. તમિલનાડુના કડલોરમાં ફેંગલ વાવાઝોડાનો કહેર. કાળે ડિબાંગ વાદળો સાથે ભારે પવન ફૂંકાતા દરિયા કિનારો ઊંચા મોજા ઉછળ્યા. પરિસ્થિતિને ધ્યાને રાખીને ટોલ ફ્રી નંબર જાહેર કરાયો, તો સ્થળાંતર કરાવેલા લોકો માટે ટેન્ટ, ભોજન અને પાણીની વ્યવસ્થા કરાઈ. દક્ષિણ પશ્ચિમ બંગાળની ખાડી પરનું ડીપ ડિપ્રેશન તોફાનમાં ફેરવાયું. ભારતીય હવામાન વિભાગે આપી જાણકારી. ફેંગલ નામનું તોફાન 30 નવેમ્બર સુધી પુડુચેરી નજીક પહોંચે તેવી શક્યતા. તોફાન દરમિયાન પવનની ઝડપ 90 કિલોમીટર પ્રતિ કલાક સુધી રહી શકે. શનિવારે દક્ષિણ તટીય આંધ્રપ્રદેશ અને રાયલસીમાના કેટલાક વિસ્તારમાં ભારે વરસાદ થવાની સંભાવના. નેલ્લોર, ચિત્તૂર, તિરુપતિ અને અન્નામય્યા જેવા જિલ્લામાં ભારે વરસાદની આગાહી. ચેન્નઈમાં ફેંગલ ચક્રવાતની અસરના કારણે તંત્ર એલર્ટ મોડમાં. ચેન્નઈ મેટ્રો રેલવે સ્ટેશનો ખાલી દેખાયા. અમદાવાદના લૂ ગાર્ડનમાં ખાણીપીણીની લારીઓ હટાવાઈ. 25 વર્ષથી અહીં લારી ચલાવનારા વેપારીઓને હટાવાતા થઈ બબાલ. રસ્તા પર દબાણ કર્યાના આરોપ લગાવી પોલીસે જીએલએસ કોલેજ પાસેથી લારીઓ હટાવી. શિયાળામાં તસ્કરો સક્રિય. ભુજના શ્યામ મેડિકલ નજીકથી બાઇકની ચોરી કરાઈ. ચોરીની ઘટના સીસીટીવીમાં કેદ. શહેરમાં પોલીસ પેટ્રોલિંગ વધારવાની સ્થાનિકોએ કરી માંગ. સુરતના સચિનમાં 3 બાળકોના શંકાસ્પદ મોત. પાલી ગામના 3 બાળકોના શંકાસ્પદ મોત થયા. આઈસ્ક્રીમ ખાધા બાદ મંદિર પાસે તાપણું કર્યું હતું. કચ્છ જિલ્લાના રાપરમાં વિદ્યાર્થીઓનો શાળામાં સફાઈ કરતો વિડીયો વાયરલ. શિક્ષણ આપવાના બદલે વિદ્યાર્થીઓને શાળાનું મેદાન સાફ કરાવવામાં આવ્યું. વિડીયોમાં વિદ્યાર્થીઓ ગ્રાઉન્ડ લેવલિંગ અને ઘાસ દૂર કરતા નજરે પડ્યા. અમદાવાદમાં અપાર આઈડી બનાવવામાં પારાવાર મુશ્કેલી. શાળાઓમાં જીઆર અને આધાર કાર્ડમાં ભૂલોના કારણે નથી બની શકતું અપાઈ આઈડી. જન્મ તારીખ અને વ્યાકરણની ભૂલોના કારણે આધાર કાર્ડ લિંક થવામાં પડે છે મુશ્કેલી. વન નેશન વન સ્ટુડન્ટ આઈડી અંતર્ગત અપાર આઈડી બનાવવાની શાળાઓને સોંપાય છે કામગીરી. વિદ્યાર્થીઓના અભ્યાસક્રમ ભોગે શિક્ષકો અપાર આઈડી બનાવવાની કામગીરીમાં જોતરાયા. બીઝેડ ગ્રુપના વધુ એક કૌભાંડનો પર્દાફાશ. રાજસ્થાનના ડુંગરપુરમાં બીઝેડ ગ્રુપે ખોલી હતી ઠગાઈની દુકાન. ડુંગરપુર ઓફિસ પર બીઝેડનું બોર્ડ તૂટેલું જોવા મળ્યું. રણાસણ ઓફિસની ટપાલના ડોક્યુમેન્ટ મળ્યા. ગુજરાત બાદ રાજસ્થાનમાં પણ ઓફિસ મળતા આંતરરાજ્ય કૌભાંડની આશંકા. બીઝેડ ગ્રુપના એજન્ટ મયુર દરજીનો વધુ એક વિડીયો વાયરલ. બીઝેડ સાથે જોડાયા બાદ આરોપી મયુર માલદીવ બાલીના પ્રવાસે ગયો હતો. લાખો રૂપિયા પોતાની સાથે હોવાનું અને વિદેશથી બીઝેડ ગ્રુપ માટે રોકાણકારો લાવવા અંગે મયુર દરજીએ કરી હતી વાત. બીઝેડ ગ્રુપ મહાથક ભૂપેન્દ્રસિંહ ઝાલા અંગે મોટો ખુલાસો. ભૂપેન્દ્રસિંહે ક્રિપ્ટોકરન્સીમાં રોકાણ કર્યું હોવાની આશંકાને લઈ તપાસ. 3 વર્ષમાં કરોડોની જમીન ખરીદી હોવાનું સામે આવ્યું. બીઝેડ કંપનીના સીએની પણ કરશે પૂછપરછ. સાબરકાંઠામાં એજન્ટો બનેલા શિક્ષકો સામે ફરિયાદ થશે તો પગલાં લેવાશે. કેટલાક શિક્ષકો એજન્ટ બન્યા હોવાની ચર્ચા પર જિલ્લા પ્રાથમિક શિક્ષણાધિકારીનું નિવેદન. પોપટ માસ્ટરથી ઓળખાતા શિક્ષકે બિછાવી હતી મોટી જાળ. તપાસના ડરથી પોપટ માસ્ટર નામનો શિક્ષક ભૂગર્ભમાં ઉતર્યો. રોકાણ માટે લલચાવી શકનારાઓને અપાતી મોટી ગિફ્ટ. શિક્ષકોની મૂડીને આકર્ષવા બિછાવી હતી લોભામણી જાળ. આચાર્ય શિક્ષકોને એજન્ટ રૂપે ચૂકવાતું હતું માસિક કમિશન. રાજપીપળાના કામલ ફાઉન્ડેશનના સંચાલક ડોક્ટર અનિલ કેસર ગોહિલની ધરપકડ. નર્સિંગ કોર્સની 3 વર્ષની 1,74,000થી વધુ ફી લઈ કોર્સ અધૂરો રાખ્યાનો આરોપ. વિદ્યાર્થીઓને કોઈ પરીક્ષા કે સર્ટિફિકેટ માર્કશીટ નહીં આપી કરી હતી છેતરપિંડી.
विद्यार्थियों कलेक्टर और जिला पुलिस वड़ा समक्ष करी हती रजूआत। विद्यार्थियों पास थी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लई हजी सुधी परत न आप्यानो पण आरोप। 400 थी वधु विद्यार्थियों पास थी फी उघरावी लीधा बाद पण योग्य परीक्षा न लेवायानो दावो। पाटीदार अग्रणीओना विवाद वच्चे पीआई संजय पादरिया माटे राहतना समाचार। पादरिया सामे हत्याना प्रयास की कलम रद्द करवा पुलिस कोर्ट में करी शके छे रिपोर्ट। तबीबी अभिप्राय अने हत्यारथी हुमलो न होवाथी पुलिस रिपोर्ट करशे। पीआई पादरिया पर हत्याना प्रयास की कलम रद्द करवा अंगे जयंती सरधारा निवेदन। कहूं मैं हुमला समय हथियार जोयुं हतुं। पुलिस हत्याना प्रयास की कलम रद्द करवा बाबते कोर्ट में रिपोर्ट करवानो विषय पुलिसो छे। पीआई पादरिया सामे राजकोट बार एसोसिएशन ठराव अंगे आज बार एसोसिएशन की बैठक मळशे। सभ्योनी जाण बहार ज पादरिया केस लड़वानो ठराव करायानो आरोप। 100 वकीलो राजकोट बार एसोसिएशन अने बार काउंसिल ऑफ गुजरात ने पण रजूआत करशे। जयंती सरधारा पर दिनेश बांभणियाना आरोप। जयंती सरधाराए खोडलधाम अने सरदारधाम ने बदनाम करवा माटे सोपारी लीधी होवाना आरोप। दिनेश बांभणियाए ट्वीट कर्या आक्षेप। दिनेश बांभणिया आरोप पर जयंती सरधारा की प्रतिक्रिया। कहूं हूं दिनेश बांभणिया ने व्यक्तिगत रीते नहीं ओळखतो, मात्र चेहरा की ओळखाण छे। कहूं दिनेश बांभणिया आरोप साबित थाय तो जाहिर जीवन छोड़ी दईश। सरधारा पर हुमला बाबते राजकोटना पाटीदार आगेवान मनोज पनारा निवेदन। कहूं जयंती सरधाराए नानी बात ने मोटी करवानी जरूर नहोती, व्यक्तिगत विषय ने समाज में लई गया तेथी समाज में आबरूना धजागरा उड़िया। सरदारधाम में जयंती सरधारा ने सस्पेंड करवानी मांग। महंत तनसुख गिरी विषय राजकोट की गोकुल हॉस्पिटल मार्केटिंग वाइस प्रेसिडेंट निवेदन। महंत तनसुख गिरी ब्रेन डेड नहोता, महंत की सही के अंगूठो लीधो हो तो ते बात अमारी जाण बहार। तपास माटे हॉस्पिटल द्वारा पूरतो सहयोग अपाशे। अमदावाद की ख्याति होस्पिटल कांड आरोपी की करोड़ों की मिलकत सामने आई। आवकना प्रमाण करता वधु संपत्ति होवानु तपास में खुल्यू। आरोपियों की मिलकत ने टांच में लेवा अंगेनी पण थई शके छे कार्यवाही। ख्यातिकांड 5 आरोपी ने आज कोर्ट में रजू कराशे। पीएमजेएवाई अधिकारी की पण कराशे पूछपरछ। राजकोट में क्षत्रिय आगेवान पीटी जाडेजा सामे फरियाद। गुजरात मनी लैंडर्स एक्ट सहित की कलम हेठ फरियाद। मालविया नगर पुलिस स्टेशन में नोंधाय गुनो। डिसेम्बर में ठंडी साथ वावाजोड़ा की आगाही। हवामान निष्णांत अंबालाल पटेले कहूं 4-8 डिसेम्बर बंगाल की खाड़ी में डीप डिप्रेशन सर्जाशे। शियाळानी ठंडी वच्चे दक्षिण गुजरात में थई शके छे मावઠું। कातिल ठंडी पड़ता उत्तर भारत खीजू। पहाड़ों पर हिमवर्षा ने कारण दिल्ली हरियाणा और यूपी में वध्यो ठंडी चमकारो। तापमान पारो गगड़ता शहरीजनों ठूठवाया। दिल्ली में हवा की गुणवत्ता खूब ज खराब। श्रेणी में दिल्ली में सरेराश क्यूआई 348 नोंधायो। सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ना जणाव्या अनुसार घणा विस्तारों में क्यूआई स्तर 400 ने पार। दिल्ली में वधी रहेला प्रदूषण ने कंट्रोल में लावा तंत्र एक्शन में। तमाम 12 झोन में 372 मॉनिटरिंग टीमों तैनात करी। आ मॉनिटरिंग टीम में 1295 अधिकारी समावेश। हिमाचल प्रदेश पर्वतीय विस्तार में 3 दिवस हिमवर्षा की संभावना। चंबा कुल्लू लाहौल स्पीति कांगड़ानी में भारी हिमवर्षा की संभावना। हवामान विभागे येलो एलर्ट जाहिर कर। वेरावल भीड़िया बंदर विस्तार में चल रहे कामगिरी कारण मछीमारों परेशान। फेज 2 की कामगिरी कारण 500 जेटली होड़ी साम 150 होड़ी जेटली जगह फड़वाता रोष। फक्त एक किनारो हतो ते पण बंद कर देवाता होड़ी वड़े अवर जवर करव मुश्किल। उपलेटा में तंत्र की बेदरकारी थी गाय खुली गटर में खाबकी। बस स्टेण्ड चौक खुली गटर में गाय खाबकता रेस्क्यू की कामगिरी कराई। नजीक में शाला होवा छता तंत्र तरफ थी गटर ढांकणा न लगावाता लोग में रोष। सरकारे फाड़वेली ग्रांट नो ऑडिट रिपोर्ट रजू न करनारी अमदावाद की ग्रांटेड शालाओं ने नोटिस। 60 वधु शालाओं नहीं आप्यो ग्रांट नो हिसाब। ऑडिट रिपोर्ट रजू करवा अमदावाद जिला शिक्षणाधिकारी आपे आदेश। गांधीनगर में पुलिस से हाथ धरू सर्च ऑपरेशन। भूतकाल में गुनाहित प्रवृत्ति करना 72 और 88 सक्रिय गुनेगारों घरे सर्च ऑपरेशन। 30 पुलिस अधिकारी और 300 पुलिसकर्मी करी कार्यवाही। हथियार चोरी तथा नंबर प्लेट वगर की गाड़ियों प्रोहिबिशन अंगे तपास।
भरूच डेपो में विद्यार्थियों की सगवड़ता जड़वा पास माटे त्रण काउंटर शुरू कराया। पास माटे जरूरी डॉक्यूमेंट लिस्ट पण काउंटर पर मुकायु। शाला में सीटीएस नंबर मेळवे बाद डेटा ई पास सीस्टम में नाखवाथी पास सरळताथी मळी रहेशे। केन्द्र सरकार राज्य सरकार तथा आईएमसी संयुक्त आंतरराष्ट्रीय कक्षा बुक फेर शुरू। मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल हस्ते बुक फेर खुल्लू मुकायु। देशभर में अलग अलग प्रकाशनों भाग लीधो। पुस्तक मेला में 147 प्रदर्शकों लगवाया 350 स्टॉल। गांधीनगर कलेक्टर मार्गदर्शन हेठ जिला चिंतन शिविर आयोजन। प्रजालक्षी सेवाओं सरलता की उपलब्ध करावा विविध प्रश्नों निकाल अर्थे कराई चर्चा। शिविर में गांधीनगर विकास कार्यों अंगे विचारणा कराई। सुरेन्द्रनगर में स्थानिक पुलिस ने अंधारा में राखी एसएमसी की रेड। चोटीला नजीक थी विदेश दारू साथ एक शख्स झड़पायो। बलदेव होटल कंपाउंड में 22 लाख की वधु दारू जप्त। वडोदरा में 74 वर्ष वृद्धे 50 वर्षीय महिला पर आचर्य दुष्कर्म। मैट्रिमोनियल साइट पर संपर्क थया बाद नागपुर थी मळवा आव्या हता वृद्ध। महिलाए फरियाद नोंधावता पोलीसे आरोपी ने नागपुर थी झड़पी पाड़ी। तो वाहन चालकोए बिहारना सुपौल में सांपनो आतंक। रेस्क्यू करायेलो सांप फरीवार बाइकनी सीट में संताई जता लोकोनी भीड़ उमटी। स्थानिक युवके सांपनो रेस्क्यू करता लोकोए हाशकारो अनुभव्यो। महाराष्ट्र की चूंटणी परिणामों आव्याना एक अठवाडिया बाद पण मुख्यमंत्री कोण बनशे ते अंगे सस्पेन्स यथावत। मुख्यमंत्री डेप्यूटी मुख्यमंत्री पद बाद हवे नाणा मंत्रालय पण कोने मळशे ते अंगे असमंजस। गमे त्यारे थई शके छे मुख्यमंत्री ना नाम नी जाहेरात। अल्लू अर्जुन फेन्स माटे खुशखबर। पुष्पा 2 ना रिलीज पहला मेकर्से आप्यु बिग सरप्राइज। मेकर्से आ फिल्म नु स्क्रीनिंग काउंट वधारी दीधु। फिल्म ने 500 थी वधारे स्क्रीन वधारवामां आवी। उत्तराखंड रामनगर में प्रभाग काला ढूंगी में नव प्रवासन क्षेत्र शुरू होते। प्रवासी जिम कोर्बेट गाम साथ सफारी आनंद लई शकशे। वन विभाग 15 डिसेम्बरे प्रवासन क्षेत्र शुरू करने तैयारी में लग्यू। स्थानिको लांबा समय थी कर रहा था मांग। दरिया पर देश पहलो वर्टिकल लिफ्ट रेल ब्रिज तैयार। रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णवे बतावी पहली झलक। रामेश्वरम में नवा पंबन ब्रिज पर ट्रेन 80 किलोमीटर प्रति कलाक की झड़पे दौड़े। दुबई में आज अंडर 19 एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट ग्रुप ए मैच में भारत मुकाबलो पाकिस्तान सामे थशे। मैच भारतीय समय अनुसार सवारे 10:30 वागे शुरू थशे। सैयद मोदी इंटरनेशनल बेडमिंटन टूर्नामेंट चैम्पियनशिप में रमाशे सेमीफाइनल मैचों। महिला सिंगल्स में पीवी सिंधु सामनो उन्नति हुड्डा सामे थशे। मेन सिंगल्स में लक्ष्य सेन नो मुकाबलो जापान ना शोगो ओगवा और प्रियांशु राजावत नो सामनो सिंगापुर ना जिया हैंग जैसन ते सामे। माहिती ने प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव आज गुजरात की मुलाकाते। सूरत ना किम में बुलेट ट्रेन ट्रेक स्लेब मेन्युफेक्चरिंग प्लांट और वडोदरा में प्लास्टर इंडिया फेक्टरी लेशे मुलाकात। वडोदरा में गतिशक्ति यूनिवर्सिटी बीजा दीक्षांत समारोह में आपशे हाजरी। पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद आंध्र प्रदेश की 2 दिवसीय मुलाकाते पहुंचा। विजयवाड़ा गुंटूर जिला में एक खानगी यूनिवर्सिटी दीक्षांत समारोह में आपशे हाजरी। युक्रेन राष्ट्रपति जेलेंस्की संघर्ष विराम स्वीकार आप्या संकेत। बदला में नाटो पास थी सुरक्षा की मांगी गेरंटी। पाकिस्तान में आगामी वर्षे योजना चैम्पियंस ट्रॉफी ने लैने सस्पेन्स यथावत। चैम्पियंस ट्रॉफी आयोजन ने लई आईसीसी आज फरी योजाशे बैठक। काले योजेली बैठक में चैम्पियंस ट्रॉफी कार्यक्रम पर न बनी सहमति। राजस्थान झुंझुन में गुनेगारों बेफाम थया। महिला गड़ा में चेन खेची बाइक पर सवार युवक फरार थया। समग्र घटना सीसीटीवी में कैद। अमदावाद में ट्राफिक नियमों ने एसी टेसी करना सावधान नहीं तो मोटी कार्यवाही माटे रहेजो तैयार। नियमों भंग करना सामे आरटीओ आकरा पाणी। 3 महीना में 3 થી વધુ વખત ટ્રાફિક નિયમનો ભંગ કરનારા સામે કાર્યવાહી। પોલીસની દરખાસ્ત બાદ આરટીઓએ ટ્રાફિક નિયમનો ભંગ કરનારાને નોટિસ ફટકારી 7 દિવસમાં ખુલાસો રજૂ ન કરે તો લાયસન્સ સસ્પેન્ડ કરાશે।